बच्चों, लेट्स रीड अवर क्वेश्चन। द हार्ट साउंड डब इज प्रोड्यूस्ड व्हेन। जो हार्ट की साउंड आती है डब, वो कब प्रोड्यूस होती है? फर्स्ट ऑप्शन है ट्राइकप्सिड वॉल्व इज ओपन, बी मिट्रल वॉल्व इज ओपन, सी मिट्रल वॉल्व इज क्लोज्ड, डी सेमील्यूनर वॉल्व एट द बेस ऑफ अरोटा गेट क्लोज्ड। तो हमारा जो यहाँ की कंसेप्ट हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? हार्ट साउंड। ये जो हार्ट साउंड है ये क्या होता है? ड्यूरिंग द ईच कार्डिक साइकिल टू साउंड्स प्रोड्यूस होती हैं जो कि इजीली हर्ड हो जाती हैं थ्रू द स्टेथोस्कोप। तो ड्यूरिंग कब प्रोड्यूस्ड होती हैं ये? ड्यूरिंग ईच कार्डिक साइकिल two types of sound produced। ठीक है, तो कौन कौन सी होती हैं जो साउंड होती हैं? वो कौन सी होती है? एक लब की होती है और एक डब की होती है। ठीक है, फर्स्ट साउंड होती है लब और एक होती है आपकी डब। ठीक है, अब लब जो होती है उस वो क्या होती है? फर्स्ट साउंड होती है। ठीक है, पहली जो साउंड होगी वो कौन सी होगी? लब की सुनाई देगी। ये सेकेंड होती है, सेकेंड हार्ट साउंड होती है। ठीक है, और ये जो होती है लब की वो कैसी होती है? थोड़ी धीमी होती है, डल साउंड करती है। ठीक है, ये कैसा होता है? इसका शार्प साउंड होता है। ये प्रोड्यूस होती है जब आपके ट्राइकप्सिड और जो बाइकप्सिड जो वॉल्व हैं या मिट्रल वॉल्व जो होते हैं वो क्लोज होते हैं, उस टाइम पर लब की साउंड सुनाई देती है। प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग ड्यू टू closing of tricuspid and mitral valve, या इसको बाइकप्सिड भी बोलते हैं। ठीक है, और ये कब होती है? किस टाइम पर प्रोड्यूस्ड होती है? क्लोजिंग ऑफ सेमील्यूनर वॉल्व्स। ठीक है, ये बहुत लंबे टाइम के लिए होती है, प्रोलॉन्ग्ड रहती है, और ये बहुत शॉर्ट टाइम की होती है, शॉर्ट टाइम। ठीक है, तो ये है डिफरेंस लब और डब साउंड में। तो क्या होता है हार्ट में हमारे? ये होता है हमारा राइट एट्रियम, ये होता है लेफ्ट एट्रियम, ये राइट वेंट्रिकल एंड ये लेफ्ट वेंट्रिकल। यहाँ पर हमारे कुछ वॉल्व्स होते हैं। ठीक है, यहाँ पर वॉल्व्स होते हैं। ये क्या काम करते हैं? ये काम करते हैं जब ब्लड जैसे राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में आ गया, ठीक है, तो वो ऐसा नहीं हो कि ब्लड वापस से चला जाए। तो जैसे एट्रियम से वेंट्रिकल में आता है तो वो जो वॉल्व होते हैं वो बंद हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो ब्लड है उसका बैक फ्लो नहीं हो पाता है, यहाँ से स्टॉप हो जाता है, नहीं हो पाता है। ठीक है, इसी वजह से ये वॉल्व होते हैं। ठीक, इसको बोला जाता है ट्राइकप्सिड वॉल्व, इसको बोला जाता है मिट्रल वॉल्व, और ये जो दोनों होते हैं ये होते हैं हमारे सेमील्यूनर वॉल्व। ठीक है, अब ये जो सेमील्यूनर वॉल्व होते हैं ये यहाँ से किससे जुड़े रहते हैं? अरोटा से।
यहाँ पर अरोटा होता है, जिससे कि ब्लड जो होता है वो कहाँ जाता है, बॉडी पार्ट्स में जाता है। ठीक है, जो ब्लड होता है वो बॉडी पार्ट्स में जाता है, यहाँ पर ये अरोटा होता है। इसी तरह से यहाँ पर क्या होती है, पल्मोनरी आर्टरी होती है, पल्मोनरी आर्टरी, जिससे कि ब्लड कहाँ जाता है, लंग्स में जाता है। ठीक है, तो ये जो सेमील्यूनियर वॉल्व होते हैं, ये दोनों ही जो होते हैं सेमील्यूनियर वॉल्व होते हैं, दोनों को ही सेमील्यूनियर वॉल्व बोलते हैं। तो इनके बंद होने पर क्या होता है, डब की साउंड सुनाई देती है, जो कि किससे जुड़े होते हैं, अरोटा से जुड़े होते हैं। तो अब हम अपने ऑप्शंस देख लेते हैं। ये हो गई, जब ये ट्राइकप्सिड वॉल्व और मिट्रल वॉल्व बंद होंगे तब तो कैसी लब की साउंड सुनाई देगी, और जब ये पल्मोनरी आर्टरी और जो अरोटा से जुड़े हुए सेमील्यूनियर वॉल्व बंद होंगे तब हमें डब की साउंड सुनाई देगी। तो अब हम अपने ऑप्शंस देख लेते हैं। ट्राइकप्सिड वॉल्व इज ओपन, तो नो ये रॉन्ग है। मिट्रल वॉल्व इज ओपन, नो ये रॉन्ग है। मिट्रल वॉल्व इज क्लोज्ड, नो, जब लब की साउंड सुनाई देगी, तो ये भी गलत है। डी है सेमील्यूनियर वॉल्व एट द बेस ऑफ अरोटा गेट्स क्लोज्ड, तो ये बिल्कुल सही है। अरोटा के पास का जब सेमील्यूनियर वॉल्व बंद होते हैं उसके उसके होने से जो आवाज होती है वो होती है डब की साउंड। तो हमारा जो आंसर बनेगा वो बनेगा ऑप्शन डी। आई होप आपको ये आंसर समझ में आया होगा। थैंक यू सो मच, ऑल द बेस्ट।